everyone who is listening to this video, this is actually one of the theoretical demonstrations related to systems and the everything about how different systems, how different defense systems are being used in the field. So here is a small example of a scenario where the brave soldiers of our country are defending the border of our nation. So you already seen the setup as part of this, and here is a small war-like scenario where the officers from different units, the surveillance, the mechanized infantry and the artillery unit will be explaining about how they utilize different of the tools and equipments to do this job of protecting the border of the country. So I would like to introduce the officers from three corps in this. One of the officers from the artillery corps, there is officers also from the mechanized infantry, the tank division, and officers also there from the SATA division. SATA is where they actually locate the enemy. So sir, would you like to, for the information, lot of this lecture will be in Hindi, or lot of the video stuff will be in Hindi, and appropriate subtitles will be provided later for people who don't understand Hindi. सब अब इसके बारे में एक बार एक ओवरव्यू दे दीजिए कि इधर जो मिशन जो प्लान किया है कैसा है। सर मैं साटा से बिलोंग करता हूँ, मैं CHDT डेट कमांडर हूँ, जो कंपोजिट सर्वेलेंस एंड डिग्रेडेशन टीम होती है जो कि IB के ऊपर डिप्लॉयड होती है, जिसमें एक इसका कंपोजिशन एक रडार ELM 2140 और एक लोरोस जो कि दोनों इसराइल के मेड हैं, ये डिप्लॉयड होते हैं। इसके हम जो भी एनिमी का इनपुट्स होता है वो अपने सीनियर हायर हेडक्वार्टर्स में हम देते हैं, ताकि हमें एनिमी का हर एक मूवमेंट हमें मिले, ताकि हम अपने फोर्सेस को बता सकें कि एनिमी का मूवमेंट इस साइड से हो रहा है और आप यहीं पे टारगेट करें, ताकि एनिमी के मूवमेंट्स को रोका जा सके। सब ओके, मैं नायब रिसला रामविनय शर्मा 76 आर्मर्ड से हूँ। आर्मर्ड का काम मैनुअली हमने ज़मीन को हेल्ड करना नहीं होता है, हमें रन करके आगे निकलना होता है और दुश्मन को बर्बाद करते हुए सबसे आगे की लड़ाई लड़नी होती है, ताकि पीछे आने वाली फौज हमारे पीछे आ सके और आगे हम दुश्मन के ऊपर घेरा डाल सकें। ज़रूरी बात है कि इस काम को करने के लिए हमें अपने टैंक के ऊपर महारत हासिल होना चाहिए, और टैंक के अंदर इन सारी खूबियों के साथ हम बाखूबी इसको अमल करते हैं। मैं आर्टिलरी 141 मीडियम रेजिमेंट से सूबेदार प्रदीप कुमार बिलोंग करता हूँ। हमारा काम हमारी स्पोर्टेड आर्म्स को फायर सपोर्ट देना है, जो कि हमारा ऑब्जर्वेशन पोस्ट होता है, उसके जरिए हमारे को GR मिलता है, उसको उस डाटा पे हम अपने गन्स को ले करते हैं, और जो हमारा दुश्मन होता है ऑब्जर्वेशन पोस्ट के जरिए हमारे को जो डाटा मिला उसके ऊपर हम फायर देते हैं, और उसके ऊपर अचूक गोलाबारी करके हम अपने दुश्मन को बर्बाद करते हैं, और हमारी इन्फेंट्री आर्मर्ड स्पोर्टेड आर्म्स को पूरा फायर सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। सो वन थिंग इज दैट बिफोर सर गेट्स इनटू द पिक्चर, वी वुड आल्सो लाइक यू टू से अ फ्यू वर्ड्स अबाउट हाउ दिस होल आइडिया, हाउ दिस होल बैटलफील्ड सिनेरियो हैज बीन सॉर्टेड आउट। सो अभी मायसेल्फ लेफ्टिनेंट विकास, आई एम इनटू 141 मीडियम रेजिमेंट कारगिल, दैट इज लोकेटेड इन अलाहाबाद एक्चुअली, एंड दिस थिंग वी हैव जस्ट प्लान अ वॉर लाइक सिनेरियो। बिहाइंड दिस the LCs are there, and the line of control, just near the line of control we have the SATA equipments, and after that we have the our armored, and then the covering fire will be provided by the RD support. So the main idea is to show that how beyond the LC, how we surveillance actually through the LOROS, ELM and the DGCORA, with the help of DGCORA, that is the SATA regiment will be providing all the data regarding this. And whatever the data inputs are then given by the SATA regiment, that is given to the fighting elements. They are the armored and then the artillery. And on the basis of that, we work. So we will be having, this was the brief introduction about all this thing. And we will having a detailed about each and every of them. That's it. Sir. Surveillance ke alawa, hum log DUOF ke liye bhi capable hain, jo ki direction of own RT fire ko hum direction dete hain, apne RT fire ke liye direction bhi dete hain. जो कि दोनों की मदद से ELM और LOROS दोनों की मदद से हम डायरेक्शन ऑफ ऑन आर्टिफायर करते हैं। नाउ वी विल लुक इनटू द इंडिविजुअल सिस्टम्स दैट आर पार्ट ऑफ दिस हॉल सेटअप। सो फर्स्ट वी वुड एक्चुअली आस्क यू टू टॉक अबाउट द हॉल सिस्टम्स ऑन हाउ डू वी गेट द डेटा ऑफ एनिमी। सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ रडार की तरफ, अगर आप ले जाएँ तो।
सबसे पहले इनिमी का जो मूवमेंट्स होगा उसके लिए हम अपने रडार्स को डिप्लाई करके रखते हैं, तो ताकि वो जो लॉन्ग रेंज से इनिमी का मूवमेंट को डिटेक्ट करेगा, और सेम उसी रेंज के ऊपर हम लॉरस को डिप्लाई करते हैं ताकि हम उसका इनिमी का एक्चुअल मूवमेंट देख सकें कि कितनी नफरी है, कितने तादाद में वो आ रहा है और किस साइड से मूवमेंट होके, ताकि हम उसका जीआर वगैरह लेज करके वर्कआउट करते हैं और पीछे हायर हेडक्वार्टर्स में पास करते हैं। तो हायर हेडक्वार्टर्स जो होते हैं जो फायर यूनिट्स को या जो आर्मर्ड यूनिट्स को या इन्फेंट्री को पास करते हैं, उसी हिसाब से अपनी आर्मर्ड फोर्सेस मूव करती हैं। सर, ये जो अभी आपके सामने जो लगे हुए हैं CSDT के कंपोजिशंस हैं, रडार हेड लगा हुआ है और वो लॉरस ऑब्जर्वेशन सिस्टम लगा हुआ है। रडार हेड क्या काम कर रहा है, दुश्मन को डिटेक्ट कर रहा है, जो भी डिटेक्शन कर रहा है वो अपने कंट्रोल यूनिट में दे रहा है। और जो रडार का मेन फीचर्स इस प्रकार से है, ये डॉपलर शिफ्ट पे काम करता है, जो कि वॉकिंग मैन को 15 किलोमीटर, ग्रुप ऑफ मैन को 18 किलोमीटर और बी व्हीकल्स को जो कि छोटे व्हीकल्स होते हैं उनको 25 किलोमीटर, ए व्हीकल्स टैंक टाइप जो व्हीकल होते हैं उनको 40 किलोमीटर, हेक्टर्स को भी मूवमेंट को डिटेक्ट करता है 25 किलोमीटर, आरटी सेल को भी ये डिटेक्ट करता है जो कि 15 किलोमीटर तक डिटेक्ट कर सकता है। इसका स्कैनिंग सेक्टर है मिनिमम 10 डिग्री से लेकर 360 डिग्री तक ये स्कैन कर सकता है। एलिवेशन एंगल इसका प्लस 6.5 डिग्री से माइनस 6.5 डिग्री तक कर सकता है। ऑपरेटिंग वोल्टेज इसका, इसको काम करने के लिए 24 वोल्टेज की रिक्वायरमेंट होती है। अभी आते हैं हम लॉरस के ऊपर, जो कि लॉन्ग रेंज रेकी एंड ऑब्जर्वेशन सिस्टम है। इसके अंदर दो कैमराज होते हैं, ये VSS कैमरा है जो आपके सामने घूम रहा है, और ये है लॉरिस कैमरा जो कि नाइट के समय काम सर्वेलेंस के काम में आता है, और जो इसके ऊपर लगा हुआ है LRF जो रेंज अचीव करने के काम में आता है। इस सब को कंट्रोल करने के लिए इसके बीच में दिया गया मोशन कंट्रोल सिस्टम जो कि इस पूरे सिस्टम को ऑपरेटिंग करने के काम में आता है। इसके साथ में कंट्रोल यूनिट दिया गया जिनका मैक्सिमम सेपरेशन इन दोनों का 100 मीटर्स तक हो सकता है। अभी इसके मोटे मोटे फीचर्स हम आते हैं, ये भी इसराइल का कंट्री का बना हुआ है। हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग इसका 360 डिग्री है, एलिवेशन स्कैनिंग माइनस 45 डिग्री से प्लस 45 डिग्री है, और फास्ट स्कैनिंग से कर सकते हैं हम 15 डिग्री पर सेकेंड तक, और इसका इनपुट वोल्टेज 28 वोल्टेज है। रेंज परफॉर्मेंस इसकी, डे कैमरा की रेंज परफॉर्मेंस है 13 किलोमीटर्स और नाइट कैमरा की रेंज परफॉर्मेंस है 16 किलोमीटर, और जो LRF की रेंज परफॉर्मेंस है वो 20 किलोमीटर है। टास्क इसका प्राइमरी टास्क, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, प्राइमरी टास्क इसका सर्वेलेंस है, सेम रडार का भी सर्वेलेंस ही है, और सेकेंडरी टास्क जो है इसका डू ऑफ है, डायरेक्शन ऑफ ऑन आरटी फायर, जरूरत पड़ने पर ये एक OP का भी काम करता है। एक्यूरेसी स्टैटिक टारगेट्स की है इसकी प्लस माइनस 3 मीटर ईस्टिंग में, और नॉर्थिंग में प्लस माइनस 14 मीटर, और टोटल इसके अंदर जो मेमोरी कैपेबिलिटी है 9801 टारगेट इसमें सेव कर सकते हैं। इसके जो कैमराज हैं तो 3 फील्ड ऑफ व्यू में काम करते हैं, वाइड, मीडियम और नैरो, जो जरूरत के अनुसार हम इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पे ये दोनों ऑब्जर्वेशन सिस्टम लगे हुए हैं, इन दोनों के कंट्रोल सिस्टम इससे 100 मीटर सेपरेशन में हम लगा सकते हैं, रडार के लिए CDU और लॉरस के लिए कंट्रोल यूनिट। जो भी इंफॉर्मेशन इनपुट हमें मिलता है उसको फिर हम इनमी को पास करते हैं। थैंक्स। ये टैंक T-72M है, हमारे पास यह तादाद में 45 होते हैं एक यूनिट के अंदर, हम 76 आर्मर्ड रेजिमेंट के हैं नुमाइंदे। इस टैंक का जो बायोडाटा है इस प्रकार है, सबसे पहले टैंक का जो नाम है टैंक T-72M1 अजय, साथ ही ये टाइप है मीडियम टाइप का टैंक है, वेट इसका 42.3 टन है, क्रू इसके अंदर 3 क्रू आते हैं, ड्राइवर, गनर, कमांडर। पावर टू वेट रेशियो 19.02 HP पर टन है, ट्रेंच क्रॉसिंग 2.6 से 2.8 मीटर, यदि हमारे को बीच में इन्फेंट्री ने कोई ट्रेंच खोद रखा है तो हम आसानी से 2.6 से 2.8 मीटर को आसानी से क्रॉस कर सकते हैं। साथ ही मैक्सिमम ग्रेडियंट 30 डिग्री है, यदि हमारे को ग्रेडियंट मिलता है 30 डिग्री तक हम आसानी से क्रॉस कर सकते हैं। इंजन की BHP 780 BHP एट 2000 RPM है। इसकी परफॉर्मेंस, एवरेज परफॉर्मेंस जो हम क्रॉस कंट्री के अंदर चलते हैं 35 से 45 किलोमीटर पर आवर्स इसकी स्पीड है। एवरेज स्पीड हाईवे के अंदर हम 50 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से चलते हैं। मैक्सिमम स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर्स है, जो कि एक टैंक के लिए बहुत अहमियत रखता है। फोर्डिंग कैपेबिलिटी, जब टैंक पानी के अंदर से निकलता है तो फोर्डिंग कैपेबिलिटी शैलो फोर्डिंग 1.2 मीटर के अंदर से हम क्रॉस कर सकते हैं। मीडियम फोर्डिंग
1.8 मीटर है। डीप होर्डिंग 5 मीटर गहरे पानी से टैंक गुजारा जा सकता है, जो कि पाकिस्तान के अंदर या कहीं भी एरिया में हम जाते हैं तो जो ऑप्टिकल्स आता है उस ऑप्टिकल्स को पानी के बीच से हम आसानी से क्रॉस कर सकते हैं। मैक्सिमम फोर्डिंग डिस्टेंस 1000 मीटर, कहने का मतलब 1 किलोमीटर तक हम बड़े आसान तरीके से इसको टैंक को पानी के बीच से निकाल सकते हैं। इसके अंदर आर्मामेंट में सबसे पहले मेन गन की जो टाइप है ये स्मूथ बोर का मेन गन है। इसकी कैलिबर 125 mm है। साथ ही इसके अंदर दो सेकेंडरी आर्मामेंट आते हैं। सेकेंडरी आर्मामेंट में सबसे पहले 7.62 mm PKT, 12.7 mm PKT NSBT। इसके अंदर स्पेशल फीचर इसके हैं, इस टैंक के अंदर मल्टी फ्यूल इंजन को लगाया गया है। मल्टी फ्यूल इंजन का मतलब होता है कि इसको एक फ्यूल के अलावा दूसरे भी फ्यूल से हम चला सकते हैं, जैसे इसके अंदर DHPP अल्फा, इसके अंदर पेट्रोल, और इसको हम K2 से भी, गैसोलीन से भी चला सकते हैं। साथ ही फोर्डिंग इक्विपमेंट, जैसे कि आपको मैंने बताया कि डीप फोर्डिंग के अंदर से हम इसको निकाल सकते हैं। इसके बाद स्मोक जनरेटिंग इक्विपमेंट, ये टैंक यदि दुश्मन के एरिया में है और दुश्मन से छुपाव चाहता है उस दौरान हम स्मोक जनरेटिंग इक्विपमेंट को ऑन करके एक स्मोक स्क्रीन बनाकर दुश्मन के एरिया से उनको धोखा देते हुए बाहर निकल सकते हैं। NBC प्रोटेक्शन सिस्टम, जो कि आज की युग में आज की लड़ाई के लिए बहुत अहमियत होता है, यदि NBC बार फेयर होता है तो गामा रेज को हम डिटेक्ट करके यह टैंक ऑटोमेटिक क्रू को सेफ रखते हुए, टैंक को सेफ रखते हुए हम लड़ाई को जारी रख सकते हैं। साथ ही स्मोक जनरेटिंग लॉन्चर इसके अंदर लगाया गया है, साथ ही सेल्फ डिगिंग प्लेट इसके अंदर लगा हुआ है। सेल्फ डिगिंग इक्विपमेंट आप देख सकते हैं नीचे की तरफ, इस प्लेट को हम खोलते हैं, इसको ऑपरेटिंग करने के लिए 1 से 2 मिनट का समय लगता है। इसको ऑपरेटिंग करते हैं और 5 मिनट के अंदर हम एक मोर्चा बना सकते हैं। साथ ही फायर फाइटिंग इक्विपमेंट, यदि इस टैंक के अंदर 140 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो जाता है तो इसके अंदर फायर फाइटिंग सिस्टम ऑटोमेटिक ऑन हो जाती है और लगे हुए आग के ऊपर काबू पाया जा सकता है। ऑटो लोडिंग, यह टैंक के अंदर मैनुअली लोडिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आप मैनुअली कर सकते हैं, लेकिन ऑटो लोडिंग के द्वारा हम टैंक के अंदर ऑटो लोडिंग करते हैं और आराम से इसको हम फायर कर सकते हैं। लेजर रेंज फाइंडर, यदि हम सामने दुश्मन का टारगेट है और हमें रेंज का पता नहीं लगता तो सबसे पहले हम लेजर को फायर करते हैं। लेजर को फायर करते हैं हमारे पास रेंज आ जाता है और उस रेंज के द्वारा हम आसानी से दुश्मन को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। एक्शन, चलो स्टार्ट करो।
ये जो सिस्टम आपके सामने लगा हुआ है ये 632 साटा बैटरी अलवर से आया आपके सामने। मैं सुबेदार सोहन सिंह जो कि पहले सर्वेलेंस का ब्रीफिंग कर चुका हूँ, अभी है ये डिजिकोरा मैट सिस्टम के बारे में हम जानकारी देंगे आपको। सबसे पहले ये जो कंसोल लगा हुआ है ये डिजिकोरा मैट सिस्टम है जो कि फिनलैंड का बना हुआ है। इसको एक्शन में आने के लिए 45 मिनट्स लगते हैं, जिसको 7 आदमी का क्रू हैंडल करता है। इसका काम जो आरटी यूनिट्स है, आरटी यूनिट्स का जो गोला प्रोजेक्टाइल जो फायर होता है तो वो हवा में ट्रैवल करता है। हवा में कुछ सेकंड, 24 से लेकर 30 सेकंड तक हवा में गोला ट्रैवल करता है। तो हवा के अंदर जब गोला ट्रैवल कर रहा होगा उस समय उस गोले के ऊपर प्रेशर, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी जो भी इफेक्ट डालेंगे उसको रेक्टिफाई करने के लिए हम एक बैलून लॉन्च करते हैं, जिसके अंदर एक रेडियो साउंड लगा के लॉन्च करते हैं। बैलून लॉन्च करने के लिए बैलून को में हाइड्रोजन गैस जनरेट करके भरा जाता है। हाइड्रोजन गैस जनरेट करने के लिए 2 kg कास्टिक सोडा, 1 kg मेटल सिलिकॉन पाउडर और 1 kg ग्रेन्यूल्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके साथ में 350 ग्राम का बैलून जो कि अलग अलग लेयर्स के लिए अलग अलग बैलून्स बने हुए हैं। जो हायर लेवल के लिए 350 ग्राम का बैलून, उससे लो लेवल के लिए 200 ग्राम का बैलून, एरिया के मुताबिक जो रिक्वायरमेंट के मुताबिक हम बैलून लॉन्च करके और रेडियो साउंड लॉन्च करके इन सभी को केमिकल्स को मिक्स करके वो जो आपके सामने लगा हुआ वो है हाइड्रोजन जनरेटर, जिसके अंदर की मिक्स करके 13 लीटर पानी डाल के हम इसको हाइड्रोजन गैस बनाते हैं, जिसको प्रिपेयर होने में 45 मिनट्स लगते हैं। जैसे हाइड्रोजन गैस प्रिपेयर हो जाता है, ये आपके साथ में रखा हुआ है बैलून लॉन्चर, इसके अंदर हम 350 ग्राम या 200 ग्राम जो भी बैलून है उसको रख करके इसमें बैलून में गैस भरते हैं ताकि बैलून ब्लास्ट ना कर जाए छोड़ने से पहले ही। उसके बाद में कंप्लीट जो एसेसरी तैयार हो जाती है तो हम डिजिकोरा मैट सिस्टम को ऑन करते हैं और इसको ड्राई साउंडिंग करके फिर हम बैलून को लॉन्च करते हैं ताकि हमें ऊपर का स्पेस का प्रेशर, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी मालूम हो सके। ये जो इक्विपमेंट है इसका, ये भी डॉपलर शिफ्ट पे काम करता है, फिनलैंड का बना हुआ इक्विपमेंट है ये। पावर रिक्वायरमेंट इसको 220 वोल्टेज एसी की रिक्वायरमेंट होती है, जिसके लिए कि एक 4.5 केवीए का जनरेटर इसके साथ में अथराइज किया गया है। इसका जो ऊपर आप गोल एंटीना देख रहे हैं वो UHF एंटीना RB21 एंटीना है, जो कि 200 किलोमीटर रेडियस में जो रेडियो साउंड के साथ में UHF एंटीना के साथ में कनेक्टेड रहता है। इसका कम्युनिकेशन रेंज 400 MHz से लेके 406 MHz तक कम्युनिकेशन फ्रिक्वेंसी है इसका। GPS एंटीना इसमें उस साइड में जो आप देख रहे हैं वो GPS एंटीना लगा हुआ है, जो कि ग्राउंड स्टेशन का पोजीशन हमें देता रहता है। उसके बाद जो आप इसके ऊपर जो लगे हुए 3 एंटीना DTR-11 इसको बोलते हैं, विंड वैन, विंड स्पीड, विंड और होमोप्रो, थर्मोप्रो इसमें लगे हुए हैं, जो कि प्रेशर, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी ग्राउंड स्टेशन का हमें बताते हैं। थैंक यू। अभी हम आपको डिजिकोरा के कंट्रोल कंसोल में ले चलते हैं, जहाँ पे MPU और बाकी सिस्टम लगे हुए हैं। अभी हम आपको इनर कंसोल के बारे में बताते हैं, जो डिजिकोरा MW15 का इनर कंसोल है। ये इसका UPS है, 8 kVA का UPS है, जो सिस्टम को पावर बैकअप के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये इसका मेन प्रोसेसिंग यूनिट है, जिसके अंदर पूरा इसका ऑपरेटिंग सिस्टम लगा हुआ है। ये डिजिटल बैरोमीटर है, जो कि यहाँ का ग्राउंड स्टेशन का ह्यूमिडिटी बताता है, और ये विंड डायरेक्शन, विंड स्पीड हमको बताता है, और ह्यूमिडिटी और प्रेशर, टेम्परेचर, ये प्रेशर बताता है बैरोमीटर, ये टेम्परेचर बताता है यहाँ पे ह्यूमिडिटी जो ग्राउंड स्टेशन का है। और जो भी डाटा हमें मेट डाटा प्रोवाइड होता है, हम इससे 5 प्रकार का मेट डाटा दे सकते हैं, जो कि सरफेस टू सरफेस गन्स के लिए, सरफेस टू एयर गन्स के लिए, कंप्यूटराइज्ड मेट मैसेज जो कि बोफोर्स गन्स के लिए, और मेट टीए जो कि टारगेट एक्विजिशन के लिए, MET FM फॉलोआउट मेट मैसेज होता है, और मेट साउंड रेंजिंग, 5 प्रकार के मेट मैसेज हम इसे प्रिंट आउट के, इसमें प्रिंट आउट करके हम गन यूनिट्स को या कोई भी यूजर यूनिट्स है उनको इशू कर सकते हैं। सबसे पहले मैं 130 mm M46 गन के जनरल डाटा के बारे में बताऊंगा। इसका कैलिवर 130 mm है, मैक्सिमम रेंज 27,490 मीटर है, एंगल ऑफ एलिवेशन -2 डिग्री से 45 डिग्री तक इसमें फायर कर सकते हैं।
टॉप ट्रवर्स 50 डिग्री जो कि 25 डिग्री राइट एंड 25 डिग्री लेफ्ट है। टाइम ऑफ एक्शन, ये गन को एक्शन में लाने के लिए 3 से 4 मिनट लगता है। नंबर्स ऑफ मैन इन डेट, इस गन के एक्शन में मतलब जो काम करने वाले बंदे 9 होते हैं। लाइफ ऑफ बैरल, इस गन की बैरल की लाइफ 1600 राउंड्स EFC है। वेट ऑफ गन, इस गन का वेट 8450 केजी है। बैरल ऑफ लेंथ 7.6 मीटर। रेट ऑफ फायर इंटेंस जो कि 1 मिनट में 2 राउंड, रैपिड 1 राउंड 40 मिनट में, नॉर्मल 1 राउंड 60 सेकंड में, और स्लो 1 राउंड 90 सेकंड में, वेरी स्लो 1 राउंड 3 मिनट में। चार्जेज, इसमें टोटल 5 चार्ज होते हैं, फुल 1, 2, 3, 4। मैक्सिमम रेंज, इस गन का मैक्सिमम रेंज 27,400 मीटर है। चार्ज वन में 22,400 मीटर है। चार्ज टू में 19,130 मीटर है। चार्ज थ्री में 16,400 मीटर है। चार्ज फोर में 13,360 मीटर, जो कि राउंड फुल चार्ज में 930 मीटर पर सेकंड मूव करता है। चार्ज वन में 810 मीटर पर सेकंड मूव करता है। चार्ज टू में 705 मीटर पर सेकंड मूव करता है। चार्ज थ्री में 621 मीटर पर सेकंड। चार्ज फोर में 525 मीटर पर सेकंड। इसका EFC फुल चार्ज में 1, चार्ज वन में 0.87, चार्ज टू में 0.76, चार्ज थ्री में 0.66 और चार्ज फोर में 0.56। इसका अमनीशन फर्स्ट लाइन 90 राउंड, सेकंड लाइन 45 राउंड, और इस गन का जो सेल है उसका वज़न 33.4 केजी है। अब मैं इस गन के मोटे पार्ट्स के बारे में बताऊंगा। मजल, बैरल, रिकुपरेटर ऊपर, बफर नीचे, इक्यूपरेटर, शील्ड, व्हील, ट्रेल, ब्रिज ब्लॉक, ब्रिज रिंग, ट्रेवर्सिंग हैंड व्हील, अलवेटिंग हैंड व्हील, साइट, टेलीस्कोप। अब मैं इस गन का जो ड्रिल है एक्शन के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले हमारे को OP से GR मिलता है जो कि ऑब्जर्वेशन पोस्ट कहलाता है। GR मिलने पर हमारा कमांड पोस्ट में डाटा वर्कआउट होता है। डाटा वर्कआउट होने के बाद गन के ऊपर डाटा पास किया जाता है जो कि मैं इस डेमो के मुताबिक बताऊंगा। डिटैचमेंट, सावधान, टेल अप, 5 टाइम दौड़ के एकदम तक, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, टेल अप, टिक पास। बैटरी टारगेट HE B429, चार्ज फोर, एंगल ऑफ साइड 3003, बैरिंग 0570 मील्स, बैरिंग 0570 मील्स सर। नंबर वन रेंजिंग, बोर कम लाइज, बोर कम लाइज, चलो अपनी जगह।
नंबर थ्री वहीं रहेगा। चलो बाकी पीछे लाइन बनाओ, पीछे लाइन बनो, बाकी नंबर थ्री वहीं पीछे हो जाओ। नंबर टू ब्रिज टिक पोस्ट और यह प्रक्रिया हमारी आगे जारी रहती है। जैसे जैसे ऑब्जर्वेशन हमारे को मिलता रहता है राउंड को, हमारे को आगे या पीछे ऑब्जर्वेशन पोस्ट के जरिए मिलता रहता है मैसेज, और हम उसके ऊपर अमल करते रहते हैं और दुश्मन को बर्बाद करते हैं। मैं नायब रिश्तेदार राम मीना शर्मा 76 आर्मर रेजिमेंट, मेरे साथ ड्राइवर नायक जय भान जो कि इस टाटा के ड्राइवर हैं। यह टाटा 8x8 है जिनके आठों व्हील के अंदर चाल ड्राइव दी गई है। यह टाटा ट्रांसपोर्ट का काम करता है। जब टैंक को हम एक्सरसाइज फील्ड फायर या पहाड़ी इलाके से जब गुजरते हैं उस दौरान पर इस टाटा के अंदर टैंक को हम माउंट करके टैंक को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। साथ साथ टैंक के साथ साथ ये बीएमपी को भी कैरी कर सकता है। जितना लड़ाई के दौरान एक टैंक को एक जगह से दूसरी जगह मूव करना है उतना ही ज़रूरी है कि इसके अंदर जो स्पेशल फीचर लगे हैं, सबसे पहले यह टाटा जो कि आठों व्हील में चाल तो देता ही है, साथ ही एनबीसी प्रोटेक्शन सिस्टम भी इसके अंदर लगा हुआ है। जबकि लड़ाई के दौरान जब एनबीसी वारफेयर होगा उस दौरान यह टाटा अपने आप को सेफ रखते हुए क्रू को सेफ रख सकता है। साथ ही इस टाटा के अंदर फोल्डिंग कैपेबिलिटी है जो कि पानी के अंदर से टाटा टैंक को लेकर गुजर सकता है, बशर्ते कि ज़मीन का लेवल, ज़मीन के हालात अच्छी होनी चाहिए। यह टाटा डेढ़ टैंक को खींच सकता है। इसके अंदर बीच ब्रिंज की कैपेबिलिटी है जो कि टाटा इसको खींच लेगा और डेढ़ टैंक को अपने आप चढ़ाकर टाटा आगे के रास्ते को तय कर सकता है। इसकी फ्यूल कैपेसिटी 460 लीटर है। 460 लीटर के अंदर ए टाटा अपने मंजिल तक पहुंच सकता है। साथ ही इसके इंजन जो कि 12 सिलेंडर का इसके अंदर इंजन है, 780 bhp की इंजन लगाई गई है। साथ ही वह एयर कूल्ड इंजन है जो कि बड़े ही आसान से अपने मेंटेनेंस को इसके अंदर अंजाम दिया जा सकता है। एक सैनिक होने के नाते जब एक जगह से दूसरी जगह मोबिलाइजेशन को हम जारी रखते हैं, ज़रूरी होता है कि दिए हुए टाइम पर सही समय पर अपने मुकाम तक पहुँच सके। इसके अंदर जो व्हील लगे हुए हैं वो व्हील भी ट्यूबलेस होते हैं जो कि जब इसके अंदर जब ट्यूब के अंदर से हवा निकल जाती है फिर भी ये कुछ दूरी तक अपने आप को चल सकता है और अपनी मंजिल तक पहुंच सकता है। अभी हम टाटा को स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करके इसके फंक्शंस को चेक करेंगे। ओके, अभी आपके सामने टाटा स्टार्टअप और स्विचिंग ऑफ की कार्रवाई की जाएगी, जिसके अंदर टाटा जब प्रेशर बिल्टअप हो जाता है तो टाटा अपने एक जगह से दूसरी जगह माउंट करता है। अभी हम इसका प्रेशर के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ता है। जैसे ही रिकमेंडेड प्रेशर हो जाता है टाटा को टाटा के ब्रेक शू रिलीज हो जाते हैं और टाटा एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए तैयार होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर टाटा के अंदर अभी RPM को ज़्यादा बढ़ाया गया है ताकि टाटा के अंदर पर्याप्त एयर आ सके और यह कार्रवाई हो सके।
ठीक है, अभी हम लोग व्हाट वी आर गोइंग टू डू अभी करने जा रहा है कि आप सब लोग इस दिस हैवी इक्विपमेंट को हर दिन बैटलफील्ड में यूज़ करते हैं एंड तो हमारे इंजीनियरिंग साइड से देखेंगे तो आप तो यूज़र हो गया, और जो बनाने वाला आदमी यूज़र के बारे में तो हमेशा समझना चाहिए यूज़र को क्या दिक्कतें होते हैं। तो हम लोग हर टीम से एक एक सवाल पूछेंगे, सिंपल सवाल, आप में से आपका यूज़र के मुताबिक क्या क्या प्रॉब्लम आते हैं, क्या क्या आप लोग इसमें दिक्कत होता है एक बार हमसे बता दीजिए। तो पहले हम लोग आर्टलरी टीम से पूछेंगे, फिर टैंक टीम से पूछेंगे, फिर आप लोग हम लोग साटा टीम से पूछेंगे। तो आप लोग तो अभी गन का डेमोन्स्ट्रेशन दिया, बहुत अच्छा डेमोन्स्ट्रेशन भी हो गया, मगर आप तो इसको हर दिन आपको यूज़ करना पड़ता है बैटलफील्ड में, तो उसी टाइम पे आप लोगों को इसमें क्या क्या आपके यूज़र के मुताबिक आपके हर दिन यूज़ करने वाले आदमी इसमें क्या और खूबी आपको चाहिए, क्या और होता था आपका काम आसान हो सकता था, आपका और अच्छा टारगेटिंग करता था, और अच्छा फायरिंग हो सकता था, उसी के बारे में आप कुछ बोलना चाहेंगे इसके बारे में? साहब पहले हमारे मतलब क्या है कि मैन हैंडलिंग करनी पड़ती है इसके साथ इस गन में। अभी इसके बाद हमारे पास बोफोर्स गन आ गया है जो कि मैन हैंडलिंग उसके अंदर मतलब नहीं है, जो कि कंप्यूटराइज अपने आप मतलब उसको गोले को चैम्बर में दाखिल कर सकती है और फायर कर सकती है, उसमें मैन पावर की ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम नहीं है, रिक्वायरमेंट नहीं है। इस 130 के अंदर मैन पावर की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। सो आप बता रहे हो थोड़ा और ऑटोमेशन हो जाएंगे, आप ऑटोमेटिक हो जाएंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा, और बाकी इसका क्या है कि जो मैनुअल है 130 अभी इसको किया हुआ है, जो बफोर्स को किया बफोर्स के बाद जो अभी मॉडिफिकेशन किया है 130 बफोर्स और अदर को मिला के, तो इसमें जो है क्या मैन पावर का तो कभी है कि नहीं मिल पाता, तो उसमें क्या है कि रिड्यूस जो बनती है ऐसा जो है मॉडी हो जाए कि जिससे कि मैन पावर जो कटअप होता है, जैसे कि कोई सिस्टम आ जाए जो कि आदमियों की जगह वो सिस्टम से द्वारा काम किया जाए। और आपके जो यदि आपको थोड़ा हाई एलिवेटेड फायर करना है तो ये गन में तो एलिवेशन नहीं कर पाएगा, इसमें ये 45 डिग्री तक ही कर पाता है, तो जो कि माउंटेन एरिया में इससे सक्सेसफुली नहीं होगा। नहीं, तो अभी जो नया है उसमें सक्सेसफुल कर सकते, कारगिल वार में मैं प्रेजेंट था और वहाँ पे। तो अभी आप लोग बफोर्स तो 155 mm गन है ना, ये तो 130 mm है, तो ये 130 mm और 150 mm माने जो साधारण नागरिक है उसके लिए वो क्या है एक बार बता देंगे? 130 mm सर ये मतलब 155 जो mm है वो उसके अंदर इंजन फिटेड है जो कि अपने आप 5 किलोमीटर तक रन कर सकता है, नहीं उसके चल सकता है। ठीक है, वो नहीं मैंने क्या पूछ रहा था उसके अंदर जो बारूद कैलिबर जो 130 mm है उसका कैलिबर है, बैरल का जो डाया है डायमीटर, ओके, और 155 है वो भी सेम उसका डायमीटर है। लोग तो सोचेंगे कि भाई बड़ा गन बनाएंगे तो अच्छा रहेगा, ऐसा कुछ है? 150 के जगह पे आप 200 mm बना दीजिए। नहीं ऐसा कुछ नहीं है सर, मतलब उसका रेंज भी रेंज भी बड़ा है, एक साथ रेंज अचीव करना चाहिए, रेंज अचीव करना, अगर लॉन्ग रेंज होगा तो उतना ही हमारे तो लिए। ये इसका एक्यूरेसी और बोफोर्स का एक्यूरेसी में क्या फ़र्क देखता है आप लोग? आप तो दोनों गन यूज़ करते रहते हैं, 130 एक टारगेट में फायर कर रहा है, बोफोर्स फायर कर रहा है, कौन सा एक्यूरेट होगा, कौन सा टारगेट में ज़्यादा टारगेट के ज़्यादा नज़दीक पहुँचेंगे? अभी हमने साहब 105 और मैंने 130 दोनों को हैंडलिंग किया है, और एक 105 LFG है उनको भी किया है। कारगिल के अंदर हमारे पास थी 105 फील्ड गन तो उसमें मैंने फायर किया था, उसमें ऐसा है कि माउंटेन एरिया में वो बहुत ही बेस्ट है क्योंकि 73 डिग्री तक हम एलिवेट कर सकते हैं, जो कि एक पहाड़ी के नज़दीक डिप्लाई करके पहाड़ी के उस पार मतलब हम राउंड को डलवा सकते हैं, लेकिन इसमें 130 में इतना हम पहाड़ी के नज़दीक रह करके फायर नहीं दे सकते, आपको पीछे हटना पड़ता है, लेकिन इसके अंदर एक्यूरेट फायर जाता है। ओके, 105 के बजाय इसमें एक्यूरेट फायर जाता है, जहाँ हम देना चाहेंगे वहीं पर राउंड मिलेगा, उसमें थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है। ठीक है, जो फायर करते समय झटका लगता है जजब करता है उसमें थोड़ा सा हट जाता है टारगेट से। आपको ये गन पे एक्सपर्टाइज हासिल करने के लिए कितने महीनों का ट्रेनिंग करना पड़ता है? इसमें हमने जो ट्रेनिंग करते हैं न्यू रिक्रूट जो आता है सिविल से, तो पहले उसको बेसिक ट्रेनिंग दिया जाता है जो कि 20 वीक तक होता है, उसके बाद 4 वीक वो छुट्टी जाता है घर पे,
और चार वीक के बाद फिर आता है तो उसमें एडवांस ट्रेनिंग बोलते हैं। एडवांस ट्रेनिंग यानी ट्रेड ट्रेनिंग होता है, जो कि ड्राइवर अपनी ड्राइविंग सीखता है, गनर अपनी गन ड्रिल सीखता है, ऑपरेटर अपना रेडियो सेट के बारे में सीखता है, टीए जो कि अपना प्लाट वगैरह करना पड़ता है उसको उसके बारे में सीखना पड़ता है, डाटा निकालना। तो टीए जो हमारे को डाटा पास करता है, और गनर फिर गन पे लगा के उसके ऊपर राउंड को टारगेट पे पहुंचाता है। तो ये पूरा तो इसमें 24 से लेके और 43 वीक तक, मतलब तो आपका 8-9 महीने का ट्रेनिंग होता है। ट्रेनिंग होता है तब जाके एक आदमी गन के ऊपर काबू पा जाता है। हाँ बिल्कुल ठीक, ग्रेट। बिकॉज ये मैं इसीलिए बोल रहा था क्योंकि जो लोग सिस्टम डिजाइन कर लेते उन लोगों को भी एक दिमाग में रखना चाहिए कि जितने जल्दी ट्रेनिंग हो सके उतने जल्दी आदमी और गन यूज़ कर सकते हैं। अब 9 महीने का ट्रेनिंग बताएंगे तो एक साल तो चले गए ट्रेनिंग पे। वो जब बनाते हैं उसको थोड़ा सा ट्रेनिंग पीरियड भी कम करने के, तो ये सब जो लोग वीडियो देखेंगे उनको एक समझ में आना चाहिए कि इसको कैसे हम अच्छा बनाएं और बेहतर बनाएं। बेसिक ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि वो जो सिविल से आ करके उसको जब फौज में आता है तो उसको डिसिप्लिन के बारे में सीखना पड़ता है। तो अमूमन क्या है कि जो 20 वीक जो उसका ट्रेनिंग चलता है वो उसमें चलना फिरना बोल चाल ये सब कुछ मतलब सीख जाता है। ठीक है, उसके बाद वो अपना ट्रेड ट्रेनिंग करता है। ठीक है, स्टार्टिंग में ही उसको ट्रेड ट्रेनिंग नहीं करवाते। ठीक है, थैंक यू। थैंक्स सर, थैंक यू वेरी मच। सो अभी हम लोग आपका दिस वन आर्मर्ड रेजिमेंट से बात करेंगे। तो पहले मैंने जब बात किया था मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री, वो दस रॉन्ग यूसेज इन यूएस, इट्स एक्चुअली कॉल्ड एन आर्मर्ड रेजिमेंट। तो आप लोग T-72 या JR टैंक को यूज़ किया हुआ है बहुत, आप इस टैंक पे आपके मुताबिक अच्छा जो खूबियाँ भी है और आपसे इससे क्या और बेहतर चाहते हैं उसके बारे में आप कुछ बोलना चाहेंगे? सर, इस टैंक के बारे में सबसे पहले तो अच्छाइयाँ मैंने बता दिया है आगे की ब्रीफिंग में, लेकिन इसके अंदर जो कमियाँ आने वाली है, जैसे D&M के अंदर जो कमी आ रही है कि इसका BHP कम है, 780 BHP है, जैसे कि T-90 और MBT अर्जुन के अंदर MBT अर्जुन की BHP ज़्यादा है, T-90 की BHP 1000 BHP है, तो 780 BHP इस मायने में कम होता है। ज़रूरी बात है कि इसको करने के लिए ये सुपर चार्जर तो हम लगाए ही हैं, लेकिन इसके अंदर यदि टर्बो चार्जर लगा दिया जाए तो इसकी BHP को ऑन किया जा सकता है और ज़रूरी बात है कि वह 1000 BHP तक पहुंच जाएगा। साथ ही D&M साइड से जब ये टैंक चलता है तो इसकी ट्रैक्टिविटी को हासिल करने के लिए इसके ट्रैक के डिज़ाइन को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि अभी T-90 के अंदर डबल ट्रैक आता है, दो ट्रैक को जोड़कर करते हैं, जिससे कि ट्रैक राजस्थान के इलाके में साइड भी कम होता है और स्पीड भी अच्छी बनती है। तो ज़रूरी बात है कि इसके ट्रैक के अंदर हम चेंजमेंट कर सकते हैं। साथ ही गनरी साइड से जैसे कि T-90 के अंदर विंड सेंसर वगैरह लगे हुए हैं, टिल्ट सेंसर, विल्ड सेंसर लगे हैं, जो कि हवा के प्रेशर को कैलकुलेट करता है और आगे गनर को पहुंचाता है, लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं है। गनर जैसे फायर कर दिया, लेजर फायर करके मेन गन को फायर करता है तो आसानी से इसको हासिल कर सकता है, लेकिन यदि इसके अंदर भी टिल्ट सेंसर और विल्ड सेंसर हो और भी सेंसर जो कि हवा को कैलकुलेट सके, वातावरण को कैलकुलेट कर सके और आधुनिक बनाया जा सके तो ये बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही ज़रूरी बात बताना चाहूँगा कि इसके अंदर जैसे T-90 के अंदर मिसाइल फायर होते हैं, लेकिन इस टैंक के ऊपर मिसाइल फायर नहीं होते, कुछ मॉडिफिकेशन के द्वारा इसके अंदर भी मिसाइल फायर किया जा सकता है। तो ज़रूरी है कि हम चाहेंगे कि हमारे जो साइंटिस्ट लगे हैं इस पर और ध्यान दें, और हो सकता है कि T-72 यूनिट जो कि 2/3 आर्मर्ड यूनिटों में भी इस्तेमाल किया जा रहा है, तो ज़रूरी बात है कि 2/3 यूनिट ज़्यादा यूनिट होती है T-90 और अर्जुन की अपेक्षा, तो ज़रूरी बात है कि T-72 की यूनिटों के अंदर भी ये किया जाए मॉडिफिकेशन, मिसाइल फायर हो इसके अंदर, ताकि हम टारगेट को नसनाबूद कर सके और अपने अपना मिशन को अंजाम दे सके। साथ ही इसके दूसरी और चीज़ें हैं, दूसरी और पहलुएं हैं, जैसे बताना चाहूँगा कि इसका सिमुलेटर आ रहा है, लेकिन सिमुलेटर नाकाफ़ी नहीं होता है। जैसे ग्राउंड के ऊपर टैंक को चलाना, एक ड्राइवर जब टैंक को चलाता है तो उसको ऑब्स्टिकल क्या क्या आते हैं, उसको ब्रेक लगाने की इफेक्टिव कैसे है, कैसे ब्रेक लगाएगा, गियर को कैसे चेंज करेगा, स्पीड कितनी आएगी, इसका क्रूजिंग रेंज कितना हासिल होगा, जब हम टिल्ट एंगल में चलते हैं तो कैसे टैंक चलेगा, जब हम ट्रेंच को क्रॉस कर रहे हैं तब कैसे चलेगा, तो ये सारी चीज़ें एक्चुअल हमारे को ग्राउंड के ऊपर ही हासिल होती है। तो ज़रूरी बात है कि हमारे को यदि ट्रेनिंग के दौरान हम इसको सिखाते हैं और भी इम्प्रूव कर सकते हैं। और इसके अंदर जैसे स्मोक के लिए है, जैसे नाइट फायर है, नाइट के लिए टैंक बिल्कुल अंधा है, नाइट के लिए हमारे नहीं, अभी कई एक यूनिटें के अंदर TIFCS फिट किया गया है, हमारे भी यूनिट के अंदर TICF फिट होने वाला है, लेकिन यदि ये जल्दी कार्रवाई की जाए या इससे और भी लेटेस्ट वर्सन जो नाइट साइड हो,
जिससे कि हम दुश्मन को, क्योंकि लड़ाई जरूरी बात है कि दिन की नहीं रात को ही होगी, तो रात को हमारे को कैपेबिलिटी होनी चाहिए देखने की, ताकि हम आगे के एरिया को ऑब्जर्व कर सकें और दुश्मन को नस्तनाबूद कर सकें। जरूरी बात है टैक्टिकली जब आर्मर्ड मूव करता है तो हमने कई एक टास्क करने होते हैं, जैसे हमने लीन ऑन करना होता है, हमने दुश्मन को चैलेंज करना होता है, दुश्मन को पिवट करके बर्बाद करना होता है, ठीक है ना, और दुश्मन के एरिए पर हमने टैंक टू टैंक फाइट करनी होती है। तो ये सारी दिक्कतों को देखते हुए यदि ये टैंक हमारा अपडेट हो और अपडेट वर्सन में आए तो ज़रूरी बात है कि हम लड़ाई को आसानी से जीत सकते हैं। ठीक है, आप और एक और बात आपसे पूछना चाहेंगे कि आप लोगों का इसका ट्रेनिंग पीरियड कितना होता है? इसका ट्रेनिंग पीरियड एक्चुअल टोटल आर्मर्ड की जो ट्रेनिंग पीरियड है तकरीबन 1.5 साल की होती है, जिसके अंदर ट्रेड ट्रेनिंग जो होता है, दो ट्रेड होता है, एक जवान को दो ट्रेड दिया जाता है, या तो ड्राइवर गनर हो या गनर ऑपरेटर हो या गनर ड्राइवर हो, तो दो ट्रेडों में वो माहिर होता है। बेसिक जब एक जवान यहाँ से निकलता है तो सबसे पहले बेसिक ट्रेनिंग करता है, 6 महीने की 19 वीक की बेसिक ट्रेनिंग होती है, इसके बाद 19 वीक का ही उसको DNM ट्रेनिंग होता है। आर्मर्ड कोर का हर एक सैनिक बी व्हीकल चलाना जानता है, चाहे वो किसी भी ट्रेड का हो, ड्राइवर हो, गनर हो, ऑपरेटर हो, उसको DNM की ट्रेनिंग दी जाती है और DNM उसको सिखाया जाता है, DNM सीखता है, हर एक गाड़ियों के बारे में चलाना सीखता है, इसके बाद वो ट्रेड के ऊपर चला जाता है। तो सबसे पहले सेकंड लेग जो ट्रेड होता है, जैसे ड्राइवर गनर है तो गनर लास्ट में आया तो गनर की ट्रेनिंग उसकी पहले होगी, इसके बाद गन रेंज पर जाकर उसको फायर किया जाएगा, फायर भी सिखलाया जाएगा, और इसके बाद वो ड्राइवर ड्राइविंग की ट्रेनिंग करेगा, जिसके अंदर वहाँ पर 50 किलोमीटर के आसपास हम ड्राइवर की ट्रेनिंग देते हैं, और भी ऑप्टिकल्स है जैसे BSL है, इसके बाद ट्रेंस क्रॉसिंग है, डबल डिच है, सिंगल डिच है, उसके ऊपर हाइट के ऊपर चलना है, ग्रेडियंट के ऊपर चढ़ना है, ये सारी चीज़ें जिग जैग के अंदर चलनी है, सारी चीज़ें वहाँ पर सिखाया जाता है इन डिटेल में। लेकिन इतना ही नहीं काफ़ी होता है, जब उसको हम आगे की ट्रेनिंग देते हैं, जैसे टेक्निकल कोर्स कराते हैं, इंस्ट्रक्टर कोर्स कराते हैं, आगे वो इसमें और भी महारत हासिल होता है। साथ ही हमारा ही नहीं, यदि हमारे अफसर साहबान की भी जो ट्रेनिंग होती है उसके अंदर बायोज कोर्स होता है, इंस्ट्रक्टर कोर्स होता है, तो वो बिल्कुल ही परफेक्ट हो जाते हैं अपने ट्रेड वर्क में और अपने ट्रेड को अच्छी तरह से अंजाम दे सकते हैं। थैंक यू आपका। और लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछना था, बिकॉज आप वो इतना बड़ा गाड़ी चला रहे थे और पहली बार आप टाटरा भी देख रहे, इधर लोगों को देखने मिला, बट ये टाटरा इज नेसेसरी फॉर ये टैंक को एक जगह से दूसरे मूव करने के लिए टाटरा नेसेसरी है, तो इसके अंदर एक टैंक को लोड करने में कितना टाइम लगता है और अनलोड करने में कितना टाइम लगता है, आप उसके बारे में कुछ बोलना चाहेंगे? टैंक लोडिंग के लिए तो साहब कम से कम आधा पौन घंटा नॉर्मली लगता है, क्योंकि इसमें मेन पावर का काम है पूरा। ओके, जो रैंप वगैरह दिया हुआ है वो पूरा 4-4 बंदे उठा के उसको लोड करते हैं, डाउन करते हैं, तो उसी में ज़्यादा टाइम लगता है। उसमें अगर लिफ्ट सिस्टम हो, हाइड्रोलिक सिस्टम, तो वो टाइम अपना कवर हो सकता है। ए वाला जो गाड़ी है, मिनी टाटरा वाला ट्रक, आप लोग इसको बैटलफील्ड में लेके जाता है या बैटलफील्ड में उधर से उतार के टैंक सीधे अपने आप चला जाता है? हर जगह जाता है, बैटलफील्ड में जाता है, हर जगह जहाँ मर्जी। ठीक है, थैंक यू। अभी हम लोग सटारा जीवन के पास आ गया, तो आप लोगों से हम ये सवाल पूछेंगे कि अभी आप लोगों का टेक्नोलॉजिकली देखेंगे तो सब थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड एडवांस टेक्नोलॉजी आपके पास थोड़ा ज़्यादा है, बट आपको आपका सबसे बड़ा दुश्मन कहाँ पे है उसके बारे में आपको पता करना है, वो डेटा हमारा आर्मर रेजिमेंट और आर्टलरी रेजिमेंट को देना है, उसके मुताबिक उसका फायर डायरेक्ट करवाना है, डेटा प्रोवाइड करना आपका काम होता है, और आपने जितने सारे आपका हाईटेक इक्विपमेंट दिखाया, इसी में आपको जो मॉडिफिकेशन सोच रहा है, इसमें आपको यूज़र के तरह, हर दिन यूज़ करने वाले आदमी की तरह, इसको क्या खूबी आपको और चाहिए, इसमें क्या कुछ हो गया तो ये सिस्टम और बेहतर हो जाएगा, आपके बारे में कुछ बोलना चाहेंगे? सबसे पहले मैं लॉरस के बारे में बोलना चाहूँगा, तो लॉरस की जो कनेक्टिविटी केबल से, इसका विंटेज है 2000 का, जो इसराइल से जो लिया था, इसके मैक्सिमम जो पार्ट्स हैं, जैसे 7 ऑब्जर्वेशन पार्ट्स हैं इसके, अलग अलग पार्ट्स हैं, तो मेन जो उनको पार्ट्स को पावर सप्लाई करता है इलेक्ट्रॉनिक इंटरफेस बॉक्स, जो कि पूरे सिस्टम को पावर सप्लाई देता है। लेकिन अभी ये सिस्टम पुराना होने के कारण अभी पावर सप्लाई इसको कंटिन्यूस जो रिक्वायरमेंट है इसकी वो पूरी नहीं हो पा रही, जो स्पेयर्स हैं वो भी इसराइल से आते हैं, तब ही 509 ही जो आगरा में एडवांस बेस्ड वर्कशॉप है उसी के अंदर पूरा इसका रिपेयर और सब कुछ है, रडार का भी व्यूएच वहीं पर होता है। तो ये जो सिस्टम के लिए मेन चीज़ है पावर बैकअप, पावर बैकअप हमें इसको DC पावर बैकअप से ही हम चलाते हैं, अगर हमें DC को जो AC जो इसके साथ में जो दिया गया हमें 2.5 kV जनरेटर, अगर वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का जनरेटर हमें दे दिया जाए तो हमारा जो पावर का सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट जो इसको ऑपरेट करने के लिए होता है वो दूर हो जाएगा। ठीक है, और जो केबल कनेक्टिविटी जो इसमें 7-8 केबल आके
कनेक्टिविटी होती है इसमें इंटरफेस बॉक्स में, तो अगर वो केबल कनेक्टिविटी एक ही केबल में आ जाए ताकि हमें ज़्यादा कनेक्टिविटी ना करनी पड़े, ज़्यादा रिसोर्सेज ना लगाने पड़े हमारे को, और एक ही कनेक्टिविटी आगे कंट्रोल रूम में आगे लग जाए ताकि हमारे को कम से कम कनेक्टिविटी करनी पड़े और हर चीज़ हमें मतलब अलग अलग जगह इंश्योर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी भाई लूज है या चल रहा है नहीं चल रहा है ये चीज़ें। और बेसिकली जो मैंने जो बताया साटा का जो टास्क होता है पूरा टेक्नोलॉजी वाला टास्क है, पूरे हाई टेक इक्विपमेंट्स हमारे पास होते हैं, डीजीकोरा ईएलएम लोरोस ये सब चीज़ें होती हैं, डीजीपीएस जीपीएस जो कि हम डीजीपीएस हमारे पास एक सिस्टम होता है डिफरेंस ग्लोबल पोजिशन सिस्टम, जिससे कि हम क्या काम करते हैं हमारे जितने भी सपोर्टिंग यूनिट्स हैं जो भी हमारे यूनिट अलॉट की गई उन सबको एक ग्रिड पर लाते हैं ताकि अगर दुश्मन पे फायर करना हो तो सभी गन यूनिट्स एक साथ फायर करें और टारगेट को एक साथ एंगेज करें ताकि टारगेट यूटिलाइज हो जाए हमारा। और एक बात आपसे पूछना था कि आपने अभी डीजीकोरा के बारे में, बिकॉज बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आएगा इसका पर्पस क्या है, बट एक मेन चीज़ है कि जब आप इतना लॉन्ग फायर करते हैं तो उसमें हवा मॉइस्चर ये सब उसका फर्क होता है, सब कुछ डालता है इफेक्ट। तो ये हम क्या काम करते हैं, एक गन और टारगेट के बीच में इसको सेटअप करते हैं डीजीकोरा को ताकि ये क्या, फिर एक बैलून लॉन्च करते हैं उसके साथ में एक रेडियो साउंड ज्वाला मशीन लेके आना जो खुला हुआ है, रेडियो सोंडे लॉन्च करते हैं, वो क्या काम करता है स्पेस का हमें प्रेशर टेम्परेचर ह्यूमिडिटी वो सब हमें देता है जिसकी वैलिडिटी 2 घंटे की होती है। हम गन यूनिट्स को वो पास करते हैं, डिजिटल फॉर्म में आता है ये और इसका प्रिंट आउट देके हम ये इससे 5 तरह के मैट मैसेज हम इसे रेक्टिफाई करते हैं इससे, और 5 तरह के जो सरफेस टू सरफेस सरफेस टू एयर गन्स इन सब के लिए देता है। ये मशीन है इसको बोलते हैं रेडियो सोंडे, इसके अंदर प्रेशर टेम्परेचर ह्यूमिडिटी के लिए होमोप्रो थर्मोप्रो ब्रोप्रो सब इसके अंदर लगे हुए हैं और ये इसके अंदर जीपीएस एंटीना जो इसकी लोकेशन को बताता है और ये इसका यूएचएफ एंटीना है जो ये बैलून के साथ बांध के स्पेस में चला जाएगा, जो स्पेस का जितना भी जो प्रेशर टेम्परेचर ह्यूमिडिटी जो हमारे प्रोजेक्टाइल के ऊपर असर डालेगा उसको हम ये ग्राउंड स्टेशन में हमारे को मिलेगा डिजिटल फॉर्म में और प्रिंट आउट होकर हमको प्रिंट मिलेगा और वो मैट मैसेज हम क्या काम करेंगे आरसीपी में देंगे जो जजमेंट कमांड पोस्ट होती है उसमें देंगे कि इस समय इस 2 घंटे के दौरान आपका वेदर इस टाइप से रहने वाला है, उसके मुताबिक मैट करेक्शन निकलती है। उससे पहले गन्स क्या होती हैं रफ एंड रेडी करके फायर करने के लिए रेडी रहती हैं, लेकिन एग्जैक्ट मैट डाटा मिल जाता है तो फिर उसको अप्लाई करती हैं। सो वन थिंग आप लोगों को कंक्लूडिंग पे मैं हम लोग बोलना चाहेंगे कि टू लार्ज एक्सटेंट आप लोगों को भी एक सोच है लाइक जो हमारे इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं हम लोग उनसे मैं अपने कोर्स के मुताबिक उनको बोलना चाहेंगे कि यूज़र का ख्याल रखें, जो फील्ड में हर दिन उसको यूज़ करते हैं उसका रिक्वायरमेंट क्या है, उसको उनसे और रिक्वायरमेंट को कैसे इंजीनियरिंग के बेस्ट टेक्निक्स यूज़ करके उसको काबिल करें उसके बारे में जो भी सिस्टम डेवलप करें उसी में जो डेवलपर्स ध्यान रखना चाहिए। तो अभी ये हम सोच रहे हैं कि ये वीडियो देखते हुए हमारे जो जितने भी इधर का जो स्टूडेंट्स है उनको एक फीलिंग हो जाए कि भाई ऐसे भी होता है ये सिस्टम और इसको हर दिन जो फील्ड में यूज़ करने वाले आदमी उन लोगों से उनका नीड एंड रिक्वायरमेंट आंसर्स होना चाहिए, उसी के मुताबिक सिस्टम बनना चाहिए, ताकि एक सिस्टम बना के दे दिए उसके मुताबिक उनको जो बेस्ट सिस्टम हो सके उसको बना के देना चाहिए। वो तो ये मैं बोलना चाहेंगे और आप लोगों सबसे एक फ्रॉम दी जितने भी इधर से स्टूडेंट्स है और जितने भी स्टाफ फैकल्टी मेम्बर्स आप है के मुताबिक हम लोग एक बड़ा सा थैंक यू बोलने के लिए है, बिकॉज दिस इज़ प्रॉब्ली द फर्स्ट टाइम पीपल गेट टू सी अ लाइव डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ ऑल दिस थिंग्स, इट वॉज बीन अ ग्रेट जॉब, यू गेस ऑल लुक ग्रेट इन योर यूनिफॉर्म एंड योर बैटल ड्रेस एंड वी आर ऑल नो दैट स्मॉल पॉइंट में भी एडेड सर, यस यस लाइक सर वी से दैट इफ वी आर कंपीटिंग विद द यूएस एंड विद द अमेरिका ये with Russia, so all the developed nations, sir, in different spheres of life, right, sir, in the business, let it be business, let it be studies, we can say that all the important scientists, all the doctors who are in America are from India only, yes, because of brain drain, we can say, yes. And then we are competing with those high developed nations, yes. In the same way, if we have to see in our defense sectors also, then, sir, we have to employ those of the machines or the technology as compared to them. That is whatever they have to develop all the things. But we are using all the vintage kind of machinery technology. So at this platform, that is the IIT Kanpur or different institutes, like when we are standing at the pinnacle of the perfection, we can say that, sir, ki those things, all the people over here, their concepts can be implied in the army, and then
the things can be improved a lot extent so yes. that we can be able to compete with them also. Exactly. In terms of defense sectors yes. also. And also that would be yes, yes. like the jo make in India hum khud apna machine banaye. Make in India ka tabhi wo will be successful, aage will be banega. Brightful. Yeah, but yes. on that regard also in the concluding remark, you know, yes. it is a great thanks and a salute for all of you guys for doing this. Thank you very much and Jai Hind. भारत माता की जय भारत माता की जय भारत माता की जय थैंक यू ये इसका नाम है क्रॉस 255 है ये रशिया का गाड़ी है इसका इंजन को स्टार्ट करने के लिए दो बैटरी का ज़रूरत पड़ता है इसमें एक बैटरी 12 वोल्ट 180 Ah का होता है टोटल 24 वोल्ट मतलब उसमें स्टार्ट होता है एक बैटरी में नहीं होगा इसका इंजन है इसका इंजन उधर 6 सिलेंडर का है अंदर है वो इंजन बाकी उसका व्हील है 6 व्हील एक साथ 6 के 6 काम करता है उसका इसलिए वो रेटम में या किचर में डलडल में कोई भी वो फंसेगा नहीं मतलब 6 के 6 व्हील एक साथ काम करता है पूरा का तो कोई फंसता नहीं है उसके बाद ये है डीजल का डीजल टैंक है दोनों साइड में 160 लीटर एक में आता है टोटल 320 लीटर आता है इसका इंजन का साथ सर रेडिएटर है कूलेंट वाला और सिलेंडर तो बता हो गया और इसका लेफ्ट हैंड ड्राइविंग है मतलब उसका लेफ्ट हैंड है उसका वो स्टार्ट करके लिए पहले बैटरी ऑन कीजिए या बैटरी उसके बाद ये इसका आता है इसमें सेल्फ वाला फिर वो स्टार्ट हो जाएगा और बाकी इसका ये तो पूरा वो है उसका सब है और इसका बीच में दोनों का वो है ब्रूस्टर और ये 6 के 6 व्हील एक साथ इसमें वो करेगा परमन साहब एक गाड़ी तो थोड़ा बहुत पुराना लगता है तो पुराना। कितना पुराना है ये 93 का गाड़ी है 93 का गाड़ी 1993 का 1993 का ये नंबर है हां ये 93 का गाड़ी इसका नंबर है ठीक है तो वो ठीक है आपको नंबर के बारे में कुछ पता है तो ये जो नंबरिंग है वो क्या है एक बार समझा देंगे नंबरिंग मतलब ये जो पहले 92 लिखा है जो जिस एयर में गाड़ी बनता है वो एयर का इसमें लिखा जाता ठीक है बाकी जैसे हमारा सिविल गाड़ी में वो नंबर होता है बीए नंबर बोलते हैं उसको इसका ये नंबर है जैसे हमारे सिविल गाड़ी में भी नंबर रहता ठीक है ये इसका नंबर है ठीक है 93E जो लिखा है मतलब ये उसी साल में बना 1993 में बना तो इसका एक सवाल आपसे पूछना था ये गाड़ी का पहिया आपको जितने भी मिलिट्री व्हीकल्स का गाड़ी का पहिया है बहुत बड़ा है क्यों ये सर बड़ा इसलिए है ये रेटा या किचर डल में चलने के लिए मतलब इसके पीछे वो जो हमारा गन टो रहेगा तो ऐसा खाली गाड़ी तो हमारा कोई भी चलेगा अभी गन टो होगा तो अगर इसका फील अगर मतलब कम चौड़ा होगा तो वो खींचेगा नहीं एक ही जगह पे घूमता रहेगा अब ये इतना बड़ा फील है मतलब इतना चौड़ा है तो रेटा को आराम से साइड करके वो निकल जाता है अगर कम होगा फिर एक ही जगह पे घूमेगा फिर वो खींच नहीं पाएगा रेटा इसलिए इसका वो फील बड़ा है तो आराम से खींच लेता है और इसका आपने बहुत सारे जगह पे चलाया भी होगा है ना और बहुत सारे जगह देखे भी होगी आपको यदि ये गाड़ी में एक चेंज एक अच्छा सा चेंज बदल कर आप कौन सा सजेस्ट करेंगे लोगों को अभी ये गाड़ी को थोड़ा सा मॉडिफाई करके अच्छा बनाने के लिए आप एक आपके दिमाग में जो है इतना चलाने के बाद आपको जो फील हो रहा है इसके बारे में कुछ बता सकते हैं सबसे पहले तो उसका स्टीयरिंग में थोड़ा प्रॉब्लम आता है जैसे हर जगह पे कटता नहीं है ओके अगर उसमें अगर कोई जैसा हमारा ये बाकी गाड़ी का एलएस डायटोन हो गया पावर स्टीयरिंग है ओके अगर ऐसा इसमें भी अगर पावर स्टीयरिंग हो जाए तो हमारे को आसान रहेगा काटने में क्योंकि जल्दी कटता नहीं है ठीक है तो उसमें टाइम लगता है काटने में टाइम लगता है या तो और उसका वो टर्निंग ज्यादा लगेगा टर्निंग रेडियस और छोटा मोटा टर्निंग में वो काटेगा नहीं ठीक है और ये अगर मोटी भाई हो जाए पावर लग जाए तो तुरंत जल्दी काट सकते हैं उसको ठीक है या कोई भी जगह पे हम उसको ले जा सकते हैं ठीक है ग्रेट थैंक यू